तो राइडर्स, आज मैं भिड़ाने वाला हूँ दो ऐसी सुपर बाइक्स को जिनका भिड़ना आवश्यक है और दोनों ही बाइक दमदार होने वाली है। तो नंबर 1 पर है MT10, जिसके इंजन की बात करें तो हमें मिलता है 998 सीसी और पावर की बात करें तो 158 HP और RPM 9700 और 111 Nm टॉर्क। और आ जाते हैं अपनी G1000 पर। अगर इंजन की बात करें तो हमें मिलता है 1043 सीसी लिक्विड कूल इंजन और पावर की बात करें तो 142 HP एट 10,000 RPM।